हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं चंद्रकांत कोटेचा और लेके आया हूं राग मियां मल्हार की एक बढ़िया सी बंदिश। शब्दों के साथ है, बारिश की ऋतु है, बारिश के ही शब्दों हैं और बारिश का ही ये राग है मियां मल्हार। घन गगन छायो है, तो ये बंदिश हम सीखें जो कि एक ताल में है, बारह मात्रा के। उसके पहले हम राग मियां मल्हार का थोड़ा परिचय ले लेते हैं। तो राग मियां मल्हार का एक दोहा है, पहले सुन लेते हैं। सप वादी संवादी सो उतरत दैवत टा, कोमल गा दो नी लिए गाय मियां मल्हार। इस राग में दोनों निषाद का प्रयोग होता है और गंधार हमेशा कोमल रहता है। औरोह में ध वर्जित है, यानी इसकी जाति है संपूर्ण शाडव। आरोह में संपूर्ण, अवरोह में शाडव। इसका वादी सा है, संवादी प है। ये चंचल प्रकृति का सिंगार रस प्रधान राग है। मध्य रात्रि को गाया जाता है, लेकिन जब वर्षा ऋतु होती है तो किसी भी समय इसको गा बजा सकते हैं। इसका आरोह अवरोह और पकड़ देख लेते हैं। अब इस राग की बंदिश जो कि बारह मात्रा के एक ताल में है, उसको एक एक लाइन एक्सप्लेन करूं। उससे पहले एक बार बांसुरी पे बजा के आपको बता लेता हूं, फिर उसके शब्द भी ताल के साथ गा के बजा लेता हूं और फिर उसकी नोटेशन भी ताल के साथ गा लेता हूं। इसके बाद मैं आपको एक एक लाइन एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप अगर चाहें तो सीख सकें। तो देखते हैं पहले बारह मात्रा के एक ताल में 140 बीट्स पर मिनट की स्पीड में स्वर काली पांच यानी ए शार्प में ये राग मियां मल्हार की बंदिश। Thank you.
सात शब्द देख लेते हैं। ये बंदिश सातवीं मात्रा से शुरू होती है और इसका अंतरा पहली मात्रा से सम से शुरू होता है। दिन दिन धागे क्रिकेट तुम ना करता धागे क्रिकेट दिन ना वन टू थ्री फोर गन गगन छायो है घन गगन छायो है घन नन गर जे दामिनी दमके में हाबर से पवन करत दशोर घन गगन छायो सावन की ऋतु आई सावन की ऋतु आई बूंदन की जर लागी बूंदन की जर लागी दादुर्वा बोले मोरवा करत तशोर गन गगन छायो है घन गगन छायो है घन गगन छायो है। अब इसको स्वर में भी एक बार ताल के साथ सुन ले। वन टू थ्री फोर प प प म प सा प ग ni sa ni sa ni pa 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 ma pa sa pa ga pa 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 ma pa sa pa ga ma pa pa ni ra ni ni sa ni sa ma pa pa ni ra ni ni sa ni sa ni sa re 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 ni sa ni re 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 ni sa ri pa ni pa pa ga ma re ma pa ni da ni sa re ni sa ni pa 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 ma pa sa pa ga pa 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 ma pa sa pa ga pa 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 ma pa sa pa ga gan गगन छायो है। अब इसकी एक एक लाइन का एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो पहली लाइन है घन गगन छायो है घन, ये सातवीं मात्रा से शुरू होती है और छायो छा के ऊपर सम है, पहली मात्रा है। घन गगन छायो है प प प म प सा प ग घन गगन छायो है प प प म प सा प ग सा, ये सा मुर्की वाला बजाना है सा सनी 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 सा प ग प प प म प सा प ग। अब दूसरी लाइन है घन न न गर जे, ये नौवीं मात्रा से शुरू होती है। तो जो आठवीं मात्रा से पहली लाइन शुरू होती है उसको नौवीं तक एक्सटेंड करके फिर नौवीं से दूसरी मात्रा शुरू करनी है। घन न न गर जे दामिनी दम के म म रे सा रे रे सा ने द नी सा ग न न न म म रे सा ग रे जे रे रे सा घ न न न ग र
घन गगन छायो है, प प प म प सा प ग। तो यह है पूरी बंदिश एक ताल में, बहुत बढ़िया सी प्यारी सी बंदिश है। एक बार मैं पूरी बंदिश आपके सामने फिर से बिना ताल के स्लोली गा के समझा देता हूँ, आप इसको गाएंगे तो बहुत ही अच्छी लगेगी। सा घन गगन छायो है, घन गगन छायो है, घन नन गरजे दामिनी दमके, में हा बरसे पवन चलत हत जोर, घन गगन छायो है, घन गगन छायो है, सावन के ऋतु आई, सावन के ऋतु आई, बूंदन की जड़ लागी, बूंदन की जड़ लागी, दादुरवा बोले मोरवा करत तशोर, घन गगन छायो है, घन गगन छायो है, घन नन गरजे। तो यह है पूरी बंदिश, बहुत प्यारी सी, बहुत बढ़िया सी बंदिश है, आप इसको अवश्य तैयार कीजिएगा, बहुत अच्छी लगेगी। खास करके इस वर्षा की ऋतु अभी चल ही रही है, बारिश में ये बंदिश गाने का और बजाने का बहुत ही मजा आएगा। आपको ये बंदिश कैसी लगी ये मुझे कमेंट्स में अवश्य बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो आपके सब फ्रेंड्स को भी इसको अग्रेषित कीजिए, फॉरवर्ड कीजिए, और अगर इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दीजिएगा। मैं आपका दोस्त चंद्रकांत कोटेचा आपका धन्यवाद व्यक्त करता हूँ। बहुत सारी मेरी बंदिशें बहुत सारे लोगों को पसंद आई हैं और मुझे उसकी सूचनाएं दी हैं कमेंट्स के साथ, तो इन सब लोगों का मैं आभार व्यक्त करता हूँ। धन्यवाद।